नेट्रम्यूर 30 पोटेंसी में मरीज को दे सकते हैं। जिनको भी छींक बहुत ज़्यादा आती है, एलर्जी से परेशान है, डस्ट में जाने से उनको छींक आ जाती है, घर में छौंका सब्जी का लग रहा है उससे छींक आ जाती है, किसी भी प्रकार की एलर्जी से अगर उनको छींक आती है, नेजल कंजेशन होता है, नोज से पानी आना स्टार्ट हो जाता है, रनी नोज हो जाता है, तो ऐसी कंडीशन में ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद और हेल्पफुल होता है। तो आपको ये ज़रूर मरीज को देना चाहिए। 30 पोटेंसी में 5 बूंद सुबह 5 बूंद शाम को दे सकते हैं। बच्चों को ये नहीं देना है। जिनकी उम्र 20 साल से 50 साल है, 55 साल है, उनको ये बढ़िया तरीके से काम करता है।